सालों तक सियासत और ब्यूरोक्रेसी का निशाना बनने वाले गिलगित-स्कर्दो रोड पर काम खुदा खुदा करके शुरू तो हो गया, लेकिन मंसूबे पर गैर एलानिया काम और सुस्त रवैये की वजह से स्कर्दो जाने वाले मुसाफिर दोगुनी अजियत में मुब्तला हैं। 47 अरब की लागत से बनने वाली सड़क पर बगैर किसी टाइम टेबल के और बगैर मुसाफिरों को इत्तला दिए ब्लास्टिंग शुरू की जाती है, जिसकी वजह से सड़क घंटों और कभी कभार कई दिनों तक बंद हो जाती है। गैर एलानिया काम की वजह से सैकड़ों बड़ी और छोटी गाड़ियां घंटों फंसी रहने से कारोबारी तबके को भी भारी नुकसान उठाना पड़ता है। गिलगित से स्कर्दो जाने वाले मुकामी लोगों के लिए यह खतरनाक सफर तो वबाले जान है ही, लेकिन स्कर्दो की खूबसूरती देखने दूर दराज शहरों से आए सयाहों का मजा भी इस इंतहाई खस्ता हाल सड़क की वजह से किरकिरा हो जाता है। कल शाम 7 बजे से हम लोग यहाँ मौजूद हैं। बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना है। 24 घंटे हो जाते हैं। फैमिलीज़ हैं, ना यहाँ वॉशरूम की फैसिलिटी है, ना यहाँ होटल्स की है, ना यहाँ स्टे की है। हमें इतना मसला हो रहा है, यहाँ पर होटल्स भी नहीं है, वॉशरूम भी नहीं है, खाने के लिए भी इतनी प्रॉब्लम हो रही है। मुसाफिरों ने काम के औकात में ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन को इत्तला करने की दरख्वास्त की है। इनको ज़रूरत था कि मतलब अच्छा कोई टाइम टेबल इस तरह रखे, कोई ब्लास्टिंग का कोई टाइम ऐसा बना दे, कोई उस टाइम पर कोई ट्रांसपोर्ट कोई ना चले, तो जिससे मुसाफिरों को कम से कम तकलीफ नहीं होगी। दिफाई व सियाहती अहमियत के हामिल इस शाहरा को जल्द अज जल्द मुकम्मल करके बल्तिस्तान के बासियों को सहूलियात फराहम करना हुकूमत की अवलिन तरजीह होनी चाहिए। अयाज अहमद, DBTV, स्कर्दो।